केस 13 के जो 5 बेस्ट क्वेश्चंस की सीरीज़ में तीसरा क्वेश्चन आप देख पा रहे होगे अलजेब्रा का। इसमें कुछ नहीं करना होता, बस आपको इसका फार्मूला याद होना चाहिए। एक्स जमा में 1/x अगर k हो और हमें निकालना है एक्स क्यूब जमा में 1/x क्यूब, तो हमारा फार्मूला होता है k क्यूब माइनस 3k। तो 3 का क्यूब 27 माइनस 9 18 हमारा आंसर।